السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، آپ سارے بچوں کا اور بڑوں کا بھی استقبال ہے ہمارے پروگرام. آج ہم پھر سیکھیں گے کچھ اہم باتیں، کچھ پیاری باتیں بچوں کے خاص پوائنٹ آف ویو سے. اور آج ہمارے عبادت کے سیکشن میں ہم دیکھنے والے ہیں نماز کے بارے میں. نماز پڑھنا فرض ہے یا نہیں ہے؟ فرض ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نماز پڑھنا کمپلسری ہے. اللہ تعالیٰ نے کس کے لیے کمپلسری کیا ہے؟ سارے مسلمانوں کے لیے. سارے مسلمانوں کے لیے کمپلسری ہے. ہم انشاءاللہ آج کے ایپیسوڈ میں نماز کی رکعتوں کے بارے میں دیکھنے والے ہیں. نماز میں کتنی رکعتیں ہیں؟ لیکن نماز کی رکعت بتانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک بہت امپورٹنٹ کنسیپٹ بتانا چاہتا ہوں، ایک بہت امپورٹنٹ چیز بتانا چاہتا ہوں. کیا آپ کو پتا ہے کہ اسلام کے اندر کچھ چیزیں ہوتی ہے جو فرض ہوتی ہے، فرض کمپلسری، وہ اگر نہیں کریں گے تو گناہ ہوگا. جیسے نماز، یا جیسے فائیو پلرز آف اسلام، یاد ہے نا، روزہ، یا زکات دینا، حج کرنا. کچھ چیزیں ہوتی ہیں فرض کمپلسری، نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ گناہ. اور کچھ چیزیں ہوتی ہے وہ حرام ہوتی ہے، یعنی منع. کچھ چیزیں کمپلسری، کچھ چیزیں حرام. حرام یعنی منع. منع جیسے مثال دو، کوئی حرام چیز کی مثال بتاؤ. جیسے کہ گالی دینا، جھوٹ بولنا، اور چوری چوری کرنا. تو کچھ چیزیں فرض ہے، کمپلسری ہے، یہ نہیں کریں گے تو گناہ ہوگا. یہ حرام ہے جو وہ کریں گے تو گناہ ہوگا. فرض نہیں کریں گے تو گناہ ہوگا، اور حرام کریں گے تو گناہ ہوگا. پھر کوئی چیز ہوتی ہے جو ہوتی ہے مستحب، یعنی کہ اگر کریں گے تو اور اجر ملے گا، نہیں کریں گے تو گناہ نہیں ملے گا. کریں گے تو اور اجر، اجر یعنی انعام ملے گا، اور نہیں کریں گے تو گناہ نہیں ملے گا. اور کوئی چیز ہوتی ہے جو ہوتی ہے مکروہ، ڈسکریجڈ. مکروہ، ڈسکریج. ڈسکریج یعنی جو نہیں کریں گے تو اجر ملے گا. جیسے مثال کے طور پر نماز ہم پڑھتے ہیں، تو کوئی نماز ہوتی ہے فرض کمپلسری، نہیں پڑھیں گے تو گناہ ہوگا. کوئی نماز ہوتی ہے جو مستحب، ریکمینڈیڈ، مطلب کریں گے تو اجر ملے گا، جیسے سنت ہے. ہاں، اور کوئی چیز ہوتی ہے جو حرام ہوتی ہے، کریں گے تو گناہ ہوگا. اور کوئی چیز ہوتی ہے جو مکروہ ہوتی ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، کانا یکرہ النوم قبل العشاء. نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز سے پہلے سونا ناپسند کرتے تھے. عشاء کی نماز سے پہلے سونا ناپسند کرتے تھے. تو یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. مکروہ یعنی نہیں کریں گے تو اجر ملے گا، اور کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے. ہاں، اوکے. یعنی اگر آپ عشاء سے پہلے نہیں سوتے ہو، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند تھا، بولے عشاء کی نماز پڑھ کے سوئیں گے، کیونکہ عشاء سے پہلے کوئی اگر سوئے تو چانس ہوتا ہے کہ اس کی نماز نماز عشاء کی چھوٹ جائے گی. عشاء سے پہلے ہی سو گئے، پھر اٹھ نہیں سکے. ہاں، کوئی ایسا بھی ہوتا ہے جو سو کے بولے میں اٹھ جاؤں گا، اٹھ جاؤں گا، تو وہ اپنی نماز بچا سکتا ہے. تو سونا کب چاہیے؟ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سونا چاہیے، انشاء اللہ. ہاں، اور درمیان میں کچھ چیزیں ہیں جو بہت ساری ہے، اور وہ ہے مباح، یعنی کہ جائز. یہ بہت ساری چیزیں ہیں. جیسے سائیکل چلا رہے ہو آپ، اور کوئی ہے چل کے جا رہا ہے، کوئی ہے جو کار میں جا رہا ہے، سب کے سب کیا ہے؟ جائز ہے. چل کے جانا جائز ہے، الاؤڈ ہے. الاؤڈ، چل کے جا سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، سائیکل پہ جا سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، کار میں جا سکتے ہیں، جا سکتے ہیں. یہ کیا ہے؟ مباح، جائز. ہاں، یہ پانچ چیزیں آپ لوگوں کو یاد رہے گی نا اگر، تو بہت ساری چیزیں سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی، انشاءاللہ. ہاں، کچھ چیزیں کیا ہے؟ فرض، کمپلسری. کچھ چیزیں کیا ہے؟ مستحب. کریں گے تو اجر ملے گا، نہیں کریں گے تو گناہ نہیں. کچھ چیزیں ہیں حرام، حرام. ہاں، کریں گے تو گناہ ملے گا. کچھ چیزیں ہیں کیا؟ مکروہ، مکروہ. نہیں کریں گے تو اجر ملے گا، سمجھ رہے ہیں آپ. اور کچھ چیزیں ہیں مباح، جائز. جائز میں کیا ہے؟ کرو، نہیں کرو. سائیکل چلانے میں ثواب ملتا ہے؟ نہیں. اس میں اچھے کام کریں گے سائیکل چلا کر، کسی کی ہیلپ کرنے جا رہے ہیں تو ثواب ملے گا، اور برے کام کے لیے جا رہے ہیں سائیکل چلا کر تو
तो गुनाह मिलेगा, गुनाह मिलेगा। तो मुबाह जो है, जायज जो है ना, जायज चीजें, वो अच्छा के लिए कर रहे हैं तो अजर मिलेगा, बुरे के लिए कर रहे हैं तो गुनाह मिलेगा, नहीं तो वो तो जायज है। चलिए ये देखने के बाद अब हम आ रहे हैं नमाज पर। मैंने इसलिए बताया कि नमाज में कोई नमाज होती है जो फर्ज है और कोई है जो मुस्तहब है। अब आप बच्चों को मैं ज्यादा डिफिकल्ट ना बनाने के लिए आपको सिर्फ फर्ज कितनी रकात है और मुस्तहब में खास तौर से एक है जो सुन्नत मौकदा। सुन्नत मौकदा क्या है आपको पता है? सुन्नत मौकदा एक बहुत प्यारी हदीस में सुनाने वाला हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दिन और रात में 12 रकात नमाज पढ़ेगा, रेगुलर पढ़ता है 12 रकात सुन्नत मौकदा पढ़ता है बराबर, अल्लाह ताला उसे जन्नत में घर देंगे। और जन्नत में घर कैसे मिलेगा अगर 12 रकात? तो हम लोगों को फर्ज तो पढ़ना ही है, क्योंकि नहीं पढ़ेंगे तो गुनाह मिलेगा। यस, फर्ज तो पढ़ना कंपल्सरी, नहीं पढ़ेंगे तो चलेगा नहीं। और कोई चीज है मुस्तहब, अगर ये करेंगे तो क्या मिलेगा? घर जन्नत में मिलेगा। मुस्तहब में अलग अलग टाइप है, हम लोग आज सिर्फ सुन्नत मौकदा देखेंगे, यानी कि 12 रकातें जो अगर हम करेंगे, बराबर करेंगे, रेगुलर करेंगे तो जन्नत में घर मिलेगा, घर बनेगा। चलो स्टार्ट करते हैं फजर की नमाज। फजर की नमाज में 2 रकात फर्ज, 2 रकात फर्ज। फर्ज कितनी? 2 रकात है वो तो कंपल्सरी है, और सुन्नत की 2 रकात है, मैं उसके लिए अलग कलर यूज कर रहा हूं, क्यों? उसकी वजह है सुन्नत की 2 रकात, 2 सुन्नत पहले फिर 2 रकात फर्ज। हाँ, 2 रकात फर्ज। ये जो सुन्नत है, ये सुन्नत इतनी इंपॉर्टेंट है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कुछ दुनिया में है सब कुछ से ज्यादा कीमती 2 रकात है। यानी 2 रकात अगर 2 रकात सामने रखो और सब कुछ दुनिया में सब कुछ सामने रखो तो ये 2 रकात ज्यादा भारी है। हाँ, ये 2 रकात ऐसी है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर पे भी जाते तो छोड़ते नहीं थे 2 रकात। हाँ बच्चे, तो 2 रकात सुन्नत, 2 रकात फर्ज, ये हो गई फजर। फिर जोहर की नमाज, पहले तो 4 सुन्नत है, पहले 4 सुन्नत पढ़ेंगे फिर 4 फर्ज पढ़ेंगे। ये जो 4 सुन्नत है ये सुन्नत मौकदा है। हाँ, फिर 4 फर्ज पढ़ेंगे फिर से 2 सुन्नत पढ़ेंगे, ये सुन्नत मौकदा है, यानी कि ये पढ़ना ही चाहिए। 4 फर्ज 2 सुन्नत। ओके, अब हम आते हैं असर की नमाज। असर की नमाज में सिर्फ 4 फर्ज। हाँ, हालांकि उससे पहले भी 4 रकात है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लेकिन वो कौन सी है? सुन्नत गैर मौकदा है, जो पढ़ेंगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह उस पर रहम करे, लेकिन 4 रकात फर्ज याद रखेंगे इंशाल्लाह। हाँ। और अब हम आते हैं मगरिब पर। मगरिब में 3 फर्ज और 2 सुन्नत, और 2 सुन्नत जो है वो सुन्नत मौकदा है। हाँ, और इशा की नमाज में 4 फर्ज। पेंसिल्स यहाँ पे सेम कलर, ऐसा करते हैं हम लोग ये इरेजर लगा लेते हैं ताकि हमें बात तो समझ में आ जाए और याद भी रहे इंशाल्लाह। 4 फर्ज इशा की, और 2 सुन्नते मुअक्कदा। इसके बाद में वित्र। वित्र के लिए मैं ये 3 येलो इरेजर्स रख रहा हूं। वित्र 3 रकात भी पढ़ सकते हैं, 1 रकात भी पढ़ सकते हैं। अब आप लोग देखो सुन्नत मौकदा कितनी है। फजर से पहले 2, 2 जोहर के पहले 4, 4 बाकी 2 मगरिब के बाद 2, 2 ईशा के बाद 2 हो गई 12। कौन रिपीट कर सकता है देखे बगैर? फजर के पहले 2, पहले 2 जोहर के पहले 4, पहले 4 जोहर के बाद भी बताओ, जोहर के बाद असर के पहले नहीं, असर के पहले नहीं। ओके ओके, चलो एक काम करेंगे, मैं एक बार फिर से समझाता हूँ। ये है फजर की नमाज। फजर में 2 फर्ज 2 सुन्नत याद रहेगा इंशाल्लाह। फर्ज पढ़ना कंपल्सरी, और यहाँ की 2 सुन्नत सुन्नतों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। जोहर में 4 फर्ज, लेकिन उसके पहले 4 सुन्नत मौकदा, बाद में 2 याद रहेगा। जोहर के पहले 4 बाद में 2 रिपीट, जोहर के पहले 4 बाद में 2 फिर बाद में 2 असर की 4 असर की 4 मगरिब की 3 फर्ज, 2 सुन्नत मौकदा।
इशा की चार फर्ज, दो सुन्नत मौकदा और बाद में तीन वितर या एक वितर। हाँ रिपीट करते हैं, फजर की फजर फजर पहले दो सुन्नत, ज़ोहर के पहले चार, बाद में दो, मगरिब के बाद में दो, इशा के बाद में दो। हो गए कितने टोटल, काउंट करो। कौन काउंट करेगा, आप काउंट करें, काउंट करो यहाँ से। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 करेंगे तो क्या मिलने वाला है? जन्नत में घर बनेगा। क्या आपको पता है लोग दुनिया में घर लेने के लिए कितने पैसे जमा करते हैं मेहनत से, मालूम है आपको? हाँ बहुत मेहनत से पैसे जमा करते हैं, फिर जाके घर जाके, कोई कोई होता है जो घर खरीद नहीं सकते हैं, उनको भाड़े पे रहना पड़ता है, रेंट पर, मालूम है आपको? रेंट पे घर पे रहते हैं, हाँ। फिर घर चेंज करना पड़ता है, एक घर से दूसरे घर जाना पड़ता है क्योंकि रेंट पे घर पे रहते हैं। तो जन्नत का घर, और किसका घर मालूम है? आपका खुद का, जैसे उर्वा का खुद का घर, समरा का खुद का घर, हना का खुद का घर, युसरा का खुद का घर, आपका खुद का घर चाहिए आपको? हाँ। चाहिए। कैसे मिलेगा मालूम है? ये 12 रकात पढ़ेंगे तो, और फर्ज तो पढ़ना ही है। फर्ज की कितनी रकातें, कौन बताएगा? आप बोलेंगे, बोलो। फजर में दो फर्ज, और हाँ। हाँ, और ज़ोहर में चार फर्ज, और असर में चार फर्ज, मगरिब में तीन फर्ज, ईशा में चार फर्ज। यस, आप बताएंगे समरा? बताओ। फजर में दो दो फर्ज, ज़ोहर में चार फर्ज, असर में चार फर्ज, मगरिब में तीन फर्ज, ईशा में चार फर्ज। वेरी गुड। और वो बताएंगे इंशाल्लाह, बताओ। फजर में दो फर्ज, ज़ोहर में दो चार फर्ज, हाँ ज़ोहर में चार फर्ज, हाँ चार, वेरी गुड। असर में चार फर्ज, मगरिब में तीन फर्ज, ईशा में चार फर्ज। ओके, इंशाल्लाह आप लोग बहार करें ये चीज को, सुन्नत मौकदा को भी याद रखे 12, और ये फर्ज रकात कितनी काउंट करो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 फर्ज और 12 सुन्नत मौकदा और वितर। अगर टोटल देखेंगे और वितर तीन गिनते हैं तो 32 हो जाते हैं। हाँ ये 32 अगर हम पढ़ते हैं तो हम एक बहुत प्यारी चीज़ कर रहे हैं दुनिया में, ज़िंदगी में। पता है आपको, जब नमाज़ पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला की मदद होती है। अब मैं आपको जाने से पहले एक लास्ट बात बताना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, क़यामत के दिन सबसे पहली चीज़ जिसका हिसाब होगा नमाज़। अगर नमाज़ अच्छी निकलेगी तो बाकी के सब आमाल अच्छे निकलेंगे, और नमाज खराब निकलेगी तो बाकी के खराब निकलेंगे। सुना ना, बताओ कि सही हदीस में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर नमाज में कमी निकली तो अल्लाह ताला फरिश्तों से कहेगा, उन्ज़ुरु हल्ली अब्दी मिन ततवुइन, जाओ देखो क्या मेरे बंदे के पास कुछ सुन्नतें भी है, हाँ कुछ ततवुआत है, यानी फर्ज के अलावा कुछ किया उसने कि नहीं किया। कुछ लोग क्या करते, सिर्फ फर्ज सुन्नत को छोड़ दे, तो अल्लाह ताला कहेगा फरिश्तों से, जाओ जाके देखो उसके पास फर्ज के अलावा कुछ है कि नहीं है। कभी क्या होता है, फर्ज में ना नमाज में ध्यान भटक गया, ऐसा होता है। कभी कोई नमाज में फास्ट नमाज पढ़ लिया, कभी कुछ प्रॉब्लम हो गया, कुछ कमी आ गई। तो नमाज में फर्ज में अगर कमी निकलेगी तो अल्लाह ताला फरिश्तों से क्या कहेंगे, जाओ देखो क्या बंदे के पास फर्ज के अलावा कुछ किया है कि नहीं किया है। अगर किया है तो उसके फर्ज की कमी इससे पूरी कर दी जाएगी, मतलब फर्ज जो कमजोर पड़ रही थी उसके अंदर कम हो रहा था, तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, उसकी फर्ज की कमी सुन्नत से पूरी कर देंगे। समझ रहे हैं आप? हाँ हम लोग इंसान हैं, हम लोगों का कभी ध्यान भटक भी सकता है, कभी मिस्टेक हो भी सकती है, तो क्या करना होगा सेफ बनने के लिए, क्या करना होगा, कम से कम सुन्नत मौकदा अपने पास रखो, हाँ, ताकि क्या होगा, आप सेफ रह सको कयामत के दिन जब आमाल तौले जाएंगे। हाँ और उससे अलावा कुछ नवाफिल, और नवाफिल, नवाफिल क्या होती है, फर्ज के अलावा जो भी है ना सब नवाफिल है। तो नवाफिल में एक है सुन्नत मौकदा, सुन्नत गैर मौकदा, आम नवाफिल। तो हम लोगों ने आज क्या देखे, फर्ज देखे और सुन्नत मौकदा देखे। सुन्नत मौकदा में कितनी रकातें देखे, 12, और जो 12 रकात पड़ेगा उसे क्या मिलेगा,
जन्नत में घर, जन्नत में घर मिलेगा आपको चाहिए। हाँ। क्या करना होगा उसके लिए? 12 रकात और फर्ज की, फर्ज तो पढ़ना ही है, 17 और 12 और जितना और कर सकते हैं उतना करो। जितना करेंगे नमाज से क्या होता है, नमाज हमें नेकी में आगे बढ़ाती है, नमाज हमें बुराइयों से रोकती है। नमाज अच्छी होगी तो बाकी के अमल अच्छे होंगे, नमाज कमजोर होगी तो बाकी सब खराब निकलेंगे। तो बच्चों ये नमाज का ख्याल रखो, अहमियत हम देख चुके हैं आज के इस एपिसोड में, हमने नमाज की रकातें देखी, नमाज की रकातें भी याद रखिए, और जब आप रेगुलर नमाज पढ़ेंगे तो आपको रकातें याद करने में कोई डिफिकल्टी नहीं होगी इंशाल्लाह। तो रेगुलर नमाज पढ़ो आप सब माशाल्लाह, 7 ईयर्स अभी क्रॉस कर चुके हैं, मैं आपको 7 ईयर्स वाली हदीस लास्ट टाइम बता चुका हूँ। हाँ तो ये करिए और इसमें आपका ही फ़ायदा है, करेंगे तो आपका ही फ़ायदा है, क्योंकि जन्नत जाके आपको इंजॉय करने मिलेगा। हाँ आप नमाज पढ़ोगे तो कौन जन्नत जाएंगे, आपके अम्मी जाएंगे? नहीं, आपकी अम्मी को नेकी मिलेगी लेकिन आप खुद जाओगे इंशाल्लाह। हाँ। किसको घर मिलेगा जन्नत में, चाहिए घर चाहिए? हाँ, हम जन्नत का घर चाहिए। हाँ तो 12 रकात रेगुलर रखिए। हाँ इंशाल्लाह चाहिए, इंशाल्लाह अभी से करिए ताकि हमेशा इस पे रहें। आप सब भी करिए, आप सब बच्चे जो वहाँ टीवी पर देख रहे हैं, ये सब बातें सब आपके लिए भी है, और जन्नत का घर की बुकिंग सबके लिए खुली है, हमारे लिए भी, ये बच्चों के लिए भी और आप बच्चों के लिए भी। और अब हम देखने वाले हैं हमारे आदाब सेक्शन में एक बहुत अहम बात, और वो है घर से निकलना और घर में आने के आदाब, घर से निकलने के आदाब और घर में आने के आदाब। ये आपके लिए है हना, घर से निकलते हो आप? नहीं, सबके लिए है। सबके लिए है? आप भी घर से निकलते हो? अच्छा, कोई घर से निकलता ही नहीं है। अगर आप सब भी अगर जिंदगी में कभी निकले ही नहीं हो, ना निकलने वाले हो, घर के अंदर ही रहने वाले हो, तो ये आपके लिए टॉपिक नहीं, बंद करो फिर। लेकिन अगर आप घर से निकलते हो और घर में वापस आते हो तो ये सीखना बहुत जरूरी है कि घर से कैसे निकलते हो, घर में वापस कैसे आते हैं। क्योंकि अगर आप सही तरह से करोगे तो आपको अजर मिलेगा, और गलत चीज करोगे तो क्या होगा आपको पता है? शैतान को चांस दे दोगे आप अपने घर में आने का। आप चाहते हो आपके घर में शैतान भी आ जाए साथ में आपके? चाहते हो आपके घर में शैतान को जगह देना है? हाँ नहीं देना है ना। तो सीखना बहुत जरूरी है इंशाल्लाह घर से निकलने और घर में वापस आने के आदाब। चलो स्टार्ट करते हैं। ये है आपका घर। अब लास्ट टाइम हमने एक हदीस देखे थे घर की, कौन सी घर के बारे में हदीस देखे थे वो? हाँ जन्नत के घर की हदीस देखे थे, याद है? हाँ। कितनी रकात पढ़ेंगे तो मिलेगा वो घर? 12 रकात। ये वो घर की बात नहीं, ये हमारे दुनिया के घर की बात है। और ये है दो बॉयज, हामिद और बिलाल, दोनों घर से निकलने वाले हैं। हाँ और दोनों निकलते हैं ठीक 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 ठीक, लेकिन एक सही निकलता है और एक गलत। तो क्या सही है और क्या गलत है हम लोग दोनों देखेंगे, और देखेंगे उसके बाद में क्या होता है। हाँ सबसे पहली चीज, घर से निकलना है तो कौन से पांव से निकलना है? राइट, रॉन्ग। घर से निकलना है तो लेफ्ट लेग से निकलना है, घर में आना है तो राइट लेग से आना है। क्योंकि घर क्या है, बहुत प्यारी जगह है। जब प्यारी जगह से आप निकलते हो, अच्छी जगह से निकलते हो, तो वहां से उल्टे पांव से निकलते हो, लेकिन अंदर आते हो तो सीधे पांव से आते हो। जैसे मस्जिद में अंदर जाएंगे तो कैसे जाएंगे? सीधे पांव से जाएंगे। मस्जिद से भी निकलेंगे तो उल्टे पांव से निकलेंगे, लेफ्ट लेग, लेफ्ट लेग मालूम है ना? हाँ राइट लेग से इन जाएंगे, लेफ्ट लेग से आउट जाएंगे। कौन सी जगह पे लेफ्ट लेग से इन जाते हैं? वॉशरूम। बिल्कुल सही, टॉयलेट में जाना है तो लेफ्ट लेग से अंदर जाएंगे, और निकलेंगे कैसे? राइट लेग से। लेकिन घर से निकलेंगे तो लेफ्ट लेग से निकलेंगे, अंदर आएंगे तो राइट लेग से आएंगे। तो फर्स्ट थिंग, मिस्टेक क्या हो रही है कि घर से निकलना है कैसे निकलना है? राइट लेग से निकलना है। ओके सेकंड चीज, तो जो गुड बॉय है वो कैसे निकलेगा? राइट से निकलेगा। जो बैड होगा, जो गलत होगा, किसको मालूम नहीं है, वो लेफ्ट से निकल सकता है। दूसरी चीज, निकलने से पहले जो घर के अंदर के लोग हैं, हाँ जो घर के अंदर दूसरे लोग रहते हैं, उन्हें सलाम करके निकलना। वेरी गुड माशाल्लाह। उनको क्या करना चाहिए? सलाम करके निकलना चाहिए। बाकी लोगों को क्या कहेंगे आप निकलते टाइम पे, क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। पता है आपको कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुम्मा इदा कामा फलयुसल्लिम, जब जाने के लिए खड़े हो जाओ तो सलाम करो। जाने के टाइम पे क्या करना चाहिए? सलाम। क्या करना चाहिए? सलाम। और लोग क्या करते हैं मालूम है? लोग क्या करते हैं? लोग बोलते हैं अच्छा चलो खुदा हाफिज। हाँ खुदा हाफिज। लेकिन खुदा हाफिज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं सिखाया,
پھر کچھ لوگ بولے نہیں خدا حافظ مت بولو اللہ حافظ بولو. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا, ثم اذا قام فلیسلم, جب جانے کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو کیا کرو, سلام کرو. کس کو سلام کرو, جو لوگ ہیں ان کو کیا کریں گے, السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ, پھول کروں گے اور اجر ملے گا. ہاں تو ثم اذا قام فلیسلم وليست الاولى بحق من الاخره, پہلا سلام جو آنے والا سلام ہے دوسرے سلام یعنی جانے والے سلام سے زیادہ ضروری نہیں ہے, یعنی کہ پہلا آنے والا سلام اور جانے والا سلام دونوں ضروری ہے. یاد رکھیں گے آپ لوگ جلدی جلدی کیا کریں گے, السلام علیکم, پھر نکلنا ہے تو لیفٹ لیگ سے نکلیں گے اور نکلیں گے تو کون سی دعا پڑھیں گے, بسم اللہ بسم اللہ ولا حول ولا قوة الا بالله, بسم اللہ بالکل صحیح, بسم اللہ اللہ کے نام سے, توکلت علی اللہ میں بھروسہ کرتا ہوں اللہ پر. کس پہ بھروسہ کر کے نکل رہے ہیں, اللہ پر. ہاں کس پہ بھروسہ ہے آپ کو, اللہ پر. اور اللہ پہ بھروسہ کریں گے تو اللہ کیا کہتے ہیں, جو مجھ پہ بھروسہ کرتا ہے فہوا حسبو, تو اللہ کافی ہوتا ہے اس کے لیے. تم اللہ پہ بھروسہ کرنا, میں اپنا میٹر اپنی چیز, اسکول جا رہے ہو کہیں پہ جا رہے ہو کچھ بھی کام سے جا رہے ہو, کس پہ چھوڑ کے جاؤں گے, اللہ پر. بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا بالله, کا مطلب کیا ہے, نہیں ہے کوئی حرکت نہ قوت لیکن اللہ کی طرف سے ہے. حرکت اور قوت کس کی طرف سے, ہماری طرف سے نہیں, اللہ. ہمارے پاس طاقت کہاں سے آتی ہے, اللہ کی طرف سے آتی ہے. تو بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا بالله. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے کہتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے کافی ہے, ہاں بس ہے, اور تمہاری حفاظت ہو گئی اور تمہارے لیے ہدایت ہے. تین باتیں کہتے ہیں, کیا تین باتیں کہتے ہیں, تمہارے لیے کافی حفاظت ہو گئی, تمہارے لیے بس ہو گیا, اور تمہیں ہدایت. فرشتے کہتے ہیں جب یہ چیز شیاطین سنتے ہیں, آپ کو پتا ہے وہاں شیاطین ہوتے ہیں گھر کے باہر, جب وہ لوگ سنتے ہیں کہ اس نے کہا بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا بالله, تو شیاطین سنتے ہیں تو وہ سب یہ سن کر سیڈ ہو جاتے ہیں, مایوس ہوتے ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں اس کے تعلق سے, جو محفوظ ہے, جس کے لیے کافی ہو گیا, جس کے لیے اللہ نے ہدایت کر دی, ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں. وہ شیاطین سیڈ ہوتے ہیں کہ خوش ہوتے ہیں, کیوں سیڈ ہوتے ہیں, کیونکہ آپ بولو اس کو گمراہ کرنا ہے, اس کو وسوسہ ڈالنا ہے, اس کو بھٹکانا ہے, اس کو تکلیف دینا ہے, اب وہ لوگ سب مایوس ہو جاتے ہیں, سیڈ ہو جاتے ہیں, ہے نا. اور اس نے جب نہیں پڑھا تو شیاطین کیا بولتے ہیں, اب وہ خوش ہے, اب وہ بولتے ہیں اب یہ ہمارے پاس آیا, اب ہم اس کو بھٹکا سکتے ہیں, کوشش کر سکتے ہیں. تو آپ لوگ کیا چاہیے, آپ کو ایسا چاہیے ایسا چاہیے, تو کریں گے ان شاء اللہ, دعا پڑھیں گے, کرتے بھولیں گے, اگر آپ بھولیں گے تو شیاطین نہیں بھولنے والے, تو ان کو یاد رکھو, ہاں, اور اللہ کی حفاظت میں رہو. اب گھر میں جب واپس آتے ہیں, گھر میں واپس آتے ہیں تو گھر میں آنے سے پہلے کیا کہنا چاہیے, بسم اللہ. اگر بسم اللہ کہیں گے تو شیاطین جو ہوتے ہیں نا وہ کیا بولتے ہیں, بولے گھر میں ہم لوگ نہیں جا سکتے, ہمارے لیے جگہ نہیں ہے, ہم لوگ گھر میں اندر نہیں جا سکتے. اب یہ اکیلا گیا اندر, شیاطین اندر گئے نہیں, وہ لوگ جب بسم اللہ کہتے ہیں نا تو وہ لوگ گھر کے اندر آ نہیں سکتے ہیں. آپ کو اپنے گھر میں شیاطین چاہیے, نہیں چاہیے, ہاں اروا کو نہیں چاہیے, آپ لوگوں کو چاہیے, بالکل آپ کو بھی نہیں چاہیے, تو کیا کہنا چاہیے گھر میں آنے سے پہلے, بسم اللہ. اور یہ نہیں کہتے ہیں بسم اللہ اور اندر آ جاتے ایسے ہی, تو شیاطین بھی اندر آ جاتے ہیں, بولتے ہیں ہم لوگوں کو تو گھر میں رہنے کی جگہ مل گئی, ہم لوگوں کو گھر میں رہنے کی جگہ مل گئی, خوش ہو جاتے ہیں وہ لوگ. اور اگر کھانا کھاتے ٹائم پہ بھی بسم اللہ نہیں بولے, بولے کھانا بھی مل گیا. آپ لوگوں کو شیاطین کو گھر میں جگہ دینا ہے, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گھر کے اندر آتے ٹائم پر پہلی چیز کیا بولنا ہے, بسم اللہ. اور یہ بتاؤ گھر میں اندر جانا ہے تو کون سے لیگ سے جانا ہے, رائٹ لیگ فرسٹ. گھر میں اندر جاتے ہیں تو رائٹ لیگ فرسٹ, اور اندر جاتے ہوئے لوگوں کو کیا بولنا ہے, ماشاءاللہ پورا سلام آپ کریں گے اور زیادہ اجر ملے گا, چھوٹا سلام کریں گے تو کم, السلام علیکم یعنی 10 اجر ملیں گے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ یعنی 20 اجر ملیں گے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں گے تو 30 اجر ملیں گے. تو گھر میں اندر جاتے ٹائم پر
सलाम करिए और अंदर जाइए। अगर आपका खुद का घर नहीं है तो फिर क्या करेंगे, किसी और के घर पे गए तो क्या करेंगे, पहले घर में जाने से पहले इजाजत मांगिए। हदीस क्या है, इजाजत मांगिए। इजाजत कैसे मांगते हैं, घंटी मारकर वगैरह चेक करके इजाजत मांगते हैं, फिर अंदर जाएंगे, तीन बार इजाजत मांगे, कोई अगर इजाजत नहीं दे तो क्या करो, चले जाओ वापस। हाँ, इजाजत मांगना और घर में जाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि उसके सही दरवाजे से जाना चाहिए, खिड़की विड़की से ऐसे ही सडनली आ गए अंदर, हाँ वैसे नहीं करना चाहिए, सही उसके दरवाजे से एंटर होना चाहिए, हमें सिखाया गया। और अगर बेल वगैरह नहीं है तो बाहर से सलाम करेंगे, सलाम का जवाब आए तो अंदर जाएंगे, सलाम करके अब अंदर बुलाते तो जाएंगे, नहीं तो तीन सलाम करके चले जाएंगे। और अंदर जाते टाइम पे बहुत से लोग क्या करते हैं, बच्चे खासतौर से, वो अपने चप्पल को यहाँ वहाँ बिखेर करके रख देते हैं, हालांकि सफाई ईमान का हिस्सा है, तो चप्पल को साफ तरीके से रखो। हाँ, और फिर अंदर जाना है, अंदर जाते टाइम पर बिस्मिल्लाह और फिर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो घर के अंदर से हम निकल गए और घर के अंदर वापस आ गए, और ये चंद छोटी छोटी बातें थी। अगर ये सब बातों पर आप लोग अमल करेंगे और आप भी अमल करेंगे तो आपको इसका अजर मिलेगा, और अगर ये चीजें छोड़ेंगे तो बाहर तो बैठे हैं शयातीन, रेडी शयातीन तैयार है, वो आपको परेशान करने या तकलीफ पहुंचाने या हराने या कामयाब होने, आपको जन्नत से दूर ले जाने की तो कोशिश करते हैं, उनको नाकाम करना हमारा मकसद है। और जब सुन्नत पे चलते हैं तो हमारे लिए हिफाजत है। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम और इसी तरह बातें आती रहेगी, सीखते रहेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह के दीन पर अमल करते रहेंगे। वाखरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।